तो दोस्तों एक बार फिर हमारे भाई पहुंचे हमारे पास में। भाई ने सिस्टम लिया 15 इंची 2 बेस और 10 स्पीकर वाला मॉडल। एक बार भाई से बनवाते हैं। हाँ जी भैया, क्या हाल है भैया? राम राम भैया। राम राम राम। तो भैया अपना एड्रेस क्या पड़ता है भैया? जिला अमरोहा है, ग्राम सुल्तानपुर है हमारा। ग्राम सुल्तानपुर धनौरे के पास में। धनौरा के पास पड़ता है। तो लगभग कितने किलोमीटर पड़ी हमारी दुकान है आपको वैसे? लगभग हमारी 70 किलोमीटर 70 किलोमीटर पड़ी एक तरफ से। अच्छा, एक तरफ से पड़ी। तो दोस्तों हम भैया के जानकारी आपको जानकारी के लिए बता दें तो भाई हमारे पास से काफी सालों जुड़े हुए हैं। तो लगभग कितने कौन से जुड़े हुए आप हमारे पास में? लगभग हम 2013 से जुड़े हुए हैं इनसे। सोनू भाई से जो भी सिस्टम ले जाते हैं जी भैया, तखला बजता है। मतलब सारे बीच बीच में अपडेट होते रहे। पहले नॉर्मल वाले मॉडल में तो सारे बड़े चले हुए जी, बीच बीच में एक बार हम साइड वाले गोल वाले